अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो यार आज की वीडियो के अंदर मैं एज अ यंगो राइडर काम करूंगा। यंगो के ऊपर 6 से 4-5 घंटे, जितने भी घंटे हैं हम 7 राइडर सिलेक्ट करेंगे। और आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि यंगो पे किस तरह काम होता है। मैं पिछले 1.5 साल से यंगो के ऊपर काम कर रहा हूँ। तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊँगा काम किस तरह होता है और क्या अर्निंग होगी, कितनी देर हम बाइक चलाएँगे। तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें अगर आप मेरी वीडियो पहली दफ़ा देख रहे हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है। तो यार आज बहुत दिनों के बाद मैं वीडियो बना रहा हूँ। मुझे फ़र्स्ट राइड आ चुकी है। पहले मैं राइड अपने इलाके से पिक करने आ रहा था इधर, लेकिन वो राइड कैंसिल हो गई। तो आज मेरा फ़र्स्ट व्लॉग है बाइक राइड पे। तो आज मैं आपको अपना काम दिखाऊंगा। और मुझे अभी दूसरी राइड आ चुकी है, मतलब कि पहली राइड ही, लेकिन मुझे पहली वाली कैंसिल हो गई थी, वो तो ज़ाया होगी, वो की नहीं। तो अभी मैं दूसरी राइड को पिक करने जा रहा हूँ। उनको मैंने अपने इलाके से ही पिक करना है। तो अभी चलते हैं उनको पिक करने। और आज मैं आपको इस व्लॉग के अंदर अपना काम दिखाऊंगा कि मैं बाइक राइड का काम करता हूँ और कैसे होता है ये सारा काम A to Z। ये मेरी बाइक है 70, इस पर मैं काम करता हूँ। अभी चलते हैं सीधा कस्टमर के पास, कस्टमर को पिक करते हैं। लेडीज़ हैं, उनको लेके जाना है यार। ये मैं शाह की दुकान पे खड़ा हूँ, गली की नुक्कड़ पे। आ जाए आ जाए आ जाए आ जाए। ओके, कस्टमर से बात हो चुकी है। ये राइड आई है मुझे यंगो पे, गोपाल नगर से पिक करना है और जोहर टाउन लेके जाना है इनको। तो अभी कस्टमर आते हैं तो राइड स्टार्ट कर दूंगा। चलो कस्टमर का वेट करते हैं, कस्टमर आते हैं तो फिर चलते हैं। मैं बाजी वीडियोस बनाता हूँ, मैं यूट्यूब पे ना अपने काम की वीडियोस बनाता हूँ, शेयर करता हूँ अपने दिन की सारी जो काम वगैरह है ना वो। तो इसलिए मोबाइल लगाया हुआ है। फिर यहाँ से गुजरना पड़ेगा, पानी बहुत है। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। ओहो, बिस्मिल्लाह से याद आया, हमने सफ़र की दुआ ही नहीं पड़ी यार। सुबहानल्लज़ी सख़्ख़र लना हाज़ा व मा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। या अल्लाह पाक खैर खैरियत से हमारा आज का दिन गुज़रे और जिनके साथ हमारी राइड हो ना, उनको भी आज का दिन अच्छा गुज़रे और हमें आज के दिन अच्छे अच्छे कस्टमर मिले। राइड मुकम्मल कर दी है, ये कंप्लीट। एक मिनट ज़रा, मैं देता हूँ आपको। पकड़े एक मिनट। तो दोस्तों पहली राइड मेरी मुकम्मल हो गई है, कस्टमर ने पैसे दे दिए। तो फाइनली दोस्तों मुझे राइड आ चुकी है, ये देख रहे हो। अब मैं इसको पिक करने जा रहा हूँ। मैप लगाते हैं इसकी लोकेशन का। फ़ोन कर रहा था भाई, फ़ोन ही नहीं उठा रहे थे यार। 5 मिनट बाद जाके भाई ने मुझे कॉल बैक की है। कस्टमर से कंफर्म कर लिया, जब भी राइड करनी है तो कस्टमर से कंफर्म करना है कि भाई आपकी लोकेशन करेक्ट है। कुछ कस्टमर होते हैं नए नए होते हैं, उनको राइड करवाने नहीं आती है। तो फिर क्या होता है जी, बंदा कस्टमर उधर लोकेशन पे पहुंच जाता है तो बाद में पता चलता है जी लोकेशन तो गलत थी। तो फिर पेट्रोल का भी फिर ऐसे ज़ाया होता है। यार आप लोगों को मेरा ये कैमरा एंगल अच्छा लग रहा है? क्योंकि बार बार ना मुझे कैमरा एंगल ना तंग कर रहा है, मतलब तो मैं बार बार चेंज कर रहा हूँ। तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? ट्रक आ रहा है आराम से। ज़रा यहाँ से मुझे ना यू टर्न लेना है वापस। तो अब मैं यू टर्न लूँगा यहाँ से। क्योंकि मेरा फ़र्स्ट टाइम है ना, तो कैमरा एंगल ना ज़रा मुझे तंग कर रहा है। कभी मैं कैमरा उठा देता हूँ, कभी इसको साइड पे लेके जा रहा हूँ, तो ये बड़ी प्रॉब्लम है। एक दफ़ा फिट हो जाएगा ना, मतलब मुझे पता होगा कि हाँ यार ये कैमरा एंगल एकदम परफेक्ट है,
आप लोग नीचे कमेंट करके लाजमी बताओ कि यार कौन सा कैमरा एंगल फिट है, जो मतलब पहली राइड वाला था, दूसरी राइड वाला था या तीसरी राइड वाला था, तो उस हिसाब से फिर मैं चेक कर लूँगा। तो फिर मैं वो अपना पक्का कैमरा एंगल वही रखूँगा यार, क्योंकि दरअसल मेरे पास है 70 बाइक। इसमें आपको अगर हैंडल दिखेगा ना तो सामने का व्यू नहीं दिखेगा, तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है यार, क्योंकि बाइक का हैंडल और सीट ना एकदम लेवल पे है। जो हैवी बाइक्स होती हैं ना, जो मोटो व्लॉगिंग करते हैं बड़े लेवल पे, बड़ी बाइक सुपर बाइक्स पे, तो उनका ये होता है कि उनका हैंडल ऊपर होता है, सीट नीचे होती है, तो इसलिए आपको हैंडल मीटर सब कुछ दिखता है। मेरा देखो मीटर नीचे है और व्यू सामने है। अगर मैं नीचे दिखाता हूँ तो आपको नीचे दिखेगा, सामने नहीं दिखेगा। तो असल चीज़ है सामने दिखाना, रोड दिखाना, नेचर दिखाना, लोग दिखाने, ठीक है। बाइक पे सिर्फ कभी मैप लगाया होता है तो कभी कभी नीचे करके बंदा दिखा दे तो कोई इतना इशू नहीं है। तो आप लोगों का इस बारे में क्या सीन है कि आपको सामने का व्यू अच्छा लग रहा है कि ये वाला व्यू अच्छा लग रहा है, तो आपने ये भी मुझे लाजमी कमेंट करके बताना है, ठीक है। यहाँ पे वो आ गया कस्टमर, वो आ गया कस्टमर की वो लोकेशन है। अस्सलाम वालेकुम। जी जी बाबर, चौहट टाउन। बिस्मिल्लाह, चले बैठिए। यहाँ से निकल जाएगा, इधर से। छः किलोमीटर की राइड है, तो लेके चलते हैं कस्टमर को कस्टमर की लोकेशन पे। आप बता दो जो आसानी पड़ती है। यहाँ से सही है, चलो यहाँ से चले जाते हैं। वो ना दरअसल मुझे लंबा शो कर रहा है, मुझे लग रहा है वो लंबा वाला रास्ता है, ये शॉर्टकट है। अब यहाँ से वापस, यहाँ से वापस नहीं, आप कहाँ पे जाओगे? ये पीछे गली से दिखा रहा है, वहाँ से ले चलो, वहाँ जो ठीक हो गया, जैसे आप दिखा दो, जाना तो उधर ही है ना। तो दोस्तों हमें राइड आ चुकी है तीसरी। इनको भी हमने ना जोहर टाउन से पिक करना है और इनको हमने लेके जाना है शादमान। तो 1.5 का पिकअप है, तो अब हम इनको पिक करने जा रहे हैं। यार बड़े कस्टमर होते हैं, राइड करवा लेते हैं, फ़ोन नहीं उठाते। आज पहली राइड पे ऐसा नहीं हुआ, दूसरी और तीसरी राइड पे ऐसा हुआ है, फ़ोन नहीं उठा रहे थे। जब पहले भी मैंने कस्टमर उतारे हैं जिन्होंने मुझे 90 रुपीज़ दिए, वो भी ऐसा ही फ़ोन करो, फ़ोन नहीं उठा रहे। व्हाट्सएप पे किया, व्हाट्सएप पे भी नहीं उठाया, पहले कॉलिंग जा रही थी, रिंगिंग नहीं जा रही थी, उन्होंने उठाया नहीं। तो बड़े ऐसे कस्टमर होते हैं, तो प्रॉब्लम बड़ी आती है यार इसमें। फिर हम कहते हैं यार फजूल में राइड करवा ली, कभी कभी होता है फिर वो राइड कैंसिल भी नहीं करते, वो फिर हमें ही कैंसिल करनी पड़ती है, तो उसका ना प्रो लेवल भी कम हो जाता है। तो उसमें फिर हमें क्या तंगी आती है, हमें ये तंगी आती है कि यार हमारा जब प्रो लेवल कम हो गया तो हमें फिर राइड मिलना ना कम हो जाती है। और ये जो सामने देख रहे हो ये एम्पोरियम मॉल है, एम्पोरियम मॉल लाहौर का, चेक कर रहे हो, सामने से राइड पिक करनी है और ये एम्पोरियम मॉल है। ओके, कस्टमर आ गए, ये माजी है, इनको लेके जाना है थी। शादमान जाना है ना? हाँ ठीक हो गया, 12 किलोमीटर की राइड है, ठीक है चलें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यार 12 किलोमीटर का 126 रुपये, बहुत कम प्राइस है यार ये तो, लेकिन बोनस तो मिलेगा साथ, लेकिन बहुत कम प्राइस है यार। चलो करना तो है ही है, अब देखते हैं क्या होता है। चार नंबर गेट, ये है फातिमा मेमोरियल हॉस्पिटल। आपके हुए 126 रुपये, 126 खुले हैं, खुले दे दो। ओके शुक्रिया, ओके जी, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़, शुक्रिया। तो अमूमन देखा है ऐसे ही 10
आगे पीछे बात करो। अच्छा, शुक्रिया। कस्टमर बहुत खुश हुए हैं यार, कह रहे हैं आपने बाइक बहुत अच्छी चलाई है। और 126 रुपये बने थे, इन्होंने 150 दिए हैं। अंकल बुज़ुर्ग हैं, हालांकि माँ जी ने मुझे कहा था बाइक आराम से चलाना आप। मैंने स्मूथ चलाई है 60 की स्पीड में, आराम से आए हैं यार, नैरो नैर। तो दोस्तों राइड मिल चुकी है, चौथी राइड। इसको मैंने शमा रोड से पिक करना है। मुझे लगा था हफ्ता है यार, काम बड़ा स्लो होगा, आज वीडियो नहीं बनाता। मैंने कहा नहीं यार, वीडियो तो बनानी है, आज ही निकलते हैं काम पे। आगे मैंने बहुत छुट्टियां की हैं। ओ भाई इधर हुआ तो इशारा देना यार, ये बड़ी चीज़ है। अब उसके सामने खड्डा आया, उसने अचानक से गाड़ी इधर कर लिया। अब मैं पीछे से स्पीड में आ रहा हूँ, मैं इस बीच में लगूंगा तो गलती मेरी कहेगा, ये फिर इसकी गलती है। और जो लोग यार ये काम करना चाहते हैं उनके लिए मैं आसानियाँ भी पैदा करूँ कि यार ये काम भी आप करके अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो मंथली। ये मंथली वाला हिसाब मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जैसे जॉब का होता है ना, वैसे तो ये डेली काम है, आपने कस्टमर से पैसे लेने हैं डेली टू डेली। आपने किसी के पास कौन सी जॉब करनी है, तो उस हिसाब से आप मंथली भी अच्छा निकाल सकते हो, डेली भी आप अच्छी अर्निंग कर सकते हो। तो मेरा सिर्फ वीडियो बनाने का मकसद यही है। और आपने भी ये वीडियो एज पॉजिटिव वे में लेनी है, मतलब कि जो काम करना चाहते हैं वो ये काम कर सकते हैं। कोई भी आपको इस काम से रिलेटेड कोई भी बात पूछनी हो तो यार कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, बिला झिझक बिला डरे आप मुझसे पूछ सकते हैं कि फैज़ान भाई ये कैसे चीज़ होगी, ये चीज़ कैसे है, ये क्या है, प्लीज़ गाइड कर दो। तो मैं आपको गाइड करूँगा यार। फैज़ान भाई हाजिर है आपके सामने, यहीं की लोकेशन है। कस्टमर ने कहा था शमा रोड के अंदर आके नाले के ऊपर खड़ा हो जाना। अब नाला किधर है ये नहीं मुझे पता। अबे ये कहाँ पे आ गया मैं, अल्लाह। अबे ये क्या नाला, ओ तेरी खैर। ओहे ओ भाई इस जगह में तो मैं पहली दफ़ा आया हूँ। ओ तेरी खैर, ओ तेरी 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 तेरी। भाई ये तो पहाड़ है, इस तरफ नाला है यार। आगे की लोकेशन है, उसने आगे की लोकेशन डाली है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मैं लोकेशन पे आ गया हूँ भाई, बाहर ही खलोता हूँ। ब्रदर। ये खंबे के पास खड़ा हूँ यार, छोटा सा पुल है इधर। कौन से कमरे के पास खड़े हो? ये एक ही बड़ा खंबा है उसके पास। आगे आओ थोड़ा। हाँ इधर। ओके ओके। अब मुझे यहाँ पे अपना कैमरा ऑफ करना पड़ेगा क्योंकि हमने यहाँ से कैंट निकलना है। अस्सलाम वालेकुम। चले राइट स्टार्ट कर लूँ बस और ये उतार लूँ। ये आप लोग देख सकते हैं क्या कहते हैं, 4 राइडें मुकम्मल हो गई है। ठीक है, इस टाइम मैं कैंट के अंदर हूँ, तो अब यहाँ से ऑनलाइन होते हैं, देखते हैं राइड आती है कि नहीं आती। तो दोस्तों मुझे अभी 5वीं राइड मिल चुकी है, जिसमें ये कपड़ा है, इसको मैंने लेके जाना है, पार्सल है। तो कैंट के अंदर से पिक किया था, इसलिए ना वहाँ पे कैमरा अलाउ नहीं था, तो इस वजह से अब मैं कैंट से बाहर आ गया हूँ। तो अब मैंने कैमरा लगा लिया दोबारा से। कहाँ पे पहुँचे हो? ये ग्रीन कलर का गेट है। 91, 92 91 92 है ना? नहीं नहीं पिलर पे लिखा हुआ है। नहीं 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 91 तो नहीं है। हाँ हाँ ठीक हो गया, सीधे हाथ पे है। ओके ओके, हाँ जी बिल्कुल। ठीक है। हाँ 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 जी, उधर ही हूँ आज। अच्छा पैसे कितने दे रही हो? 250। ठीक है मैं भेज रही हूँ। ओके ओके ठीक हो गया। ओके सर ये लें पार्सल 250। शुक्रिया। ये कस्टमर ने पैसे। तो दोस्तों मैंने पार्सल ले लिया है इस शॉप से। यार ये सारी मार्केट पुलिस वाली आई थी। यहाँ पे पुलिस की यूनिफॉर्म, सिविल की यूनिफॉर्म, आई थिंक इस तरह का सीन है। तो
पार्सल मैंने पिक कर लिया। पैंट थी पुलिस वाली, आई थिंक यही है। तो अभी हम इसको डिलीवर करते हैं। उस भाई ने मेरा चैनल लिया यार, नोमी की वीडियोस। मैंने उनको कहा मेरा चैनल, उन्होंने बल्कि मुझे कहा, कहते आपका कौन सा चैनल है? पार्सल ले लिया ना मैंने, तो उन्होंने मुझे कहा आपका तेरी खैर आगे पानी देखो यार। उन्होंने कहा आपका कौन सा चैनल है? मैंने कहा नोमी की वीडियोस। तो उन्होंने कहा सब्सक्राइब करता हूँ मैं आपको, आप मुझे अपना चैनल लिख के दो। ओ यार कितना पानी है, खैर ही हो जाए। तो उन्होंने सब्सक्राइब किया है, मुझसे थोड़ी सी बातें की है, वो मैं कैमरे में रिकॉर्ड ही नहीं कर पाया। हेलमेट उतार दिए यार, ज़्यादा देर तक हेलमेट पहनूँ ना सर पे तो सर दर्द करने लग जाता है। हेलमेट बहुत वजनी है। बातें शातें हुई हैं, पूछ रहे थे आप कहाँ से हो? मैंने कहा मैं गुलबर्ग 3 में रहता हूँ। कहते वो इतनी दूर से? मैंने कहा मेरा राइड का काम है, मैं तो इधर आता रहता हूँ। कहते अच्छा। मैंने कहा पार्सल भी उधर का ही है, मैंने अपने घर की लोकेशन डाली थी, मुझे पार्सल मिल गया, अब मैं घर जा रहा हूँ। कहते वाह यार, तो ऐसे अच्छे लोग भी मिल जाते हैं यार जो अप्रिशिएट करते हैं। तो दोस्तों ये है सोसाइटी फाल्कन कॉम्प्लेक्स। ओए ये इन्होंने यार ये हैवी कर दिया। तो अस्सलाम वालेकुम, पार्सल है सर, ये देना है। आईडी कार्ड दे दूं? ठीक है, वापसी पे ले लेता हूँ। ओके जी जी, ठीक हो गया, ठीक हो गया, ठीक हो गया। ये है आई थिंक। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, ठीक हो? ये आपका पार्सल आ गया सर। हाउस नंबर क्या है वो कह रहे थे बताना? 342, ठीक हो गया। ओके जी, अल्लाह हाफिज़। इन्होंने मुझे दिए 130 रुपीज़। राइड को करते हैं ख़त्म। ओके। वो चाइनीज़, इधर चाइनीज़ क्या कर रहा है? और ये पुलिस वाला डाला, ये पुलिस वाले ही भाई थे ना, तो पुलिस का ही वो ट्राउज़र देना था, पैंट, तो उनको दे दिए। तो फाइनली यार आज की हमारी 7वीं राइड मुकम्मल हो चुकी है, मतलब कि हमारा आधा काम मुकम्मल हो चुका है। अगर मैं दोपहर को निकला तो मैं अगली वीडियो इसके साथ अटैच कर दूंगा, नहीं तो मतलब कि यहीं तक ही वीडियो थी। अस्सलाम वालेकुम। 342 नंबर हाउस है। हाँ फिर 342। हाँ यही है बिल्कुल। दोस्तों ये रही हमारी आज की 7 राइडों की पेमेंट। पहली राइड 170 रुपये की थी, दूसरी 90 रुपये की थी, फिर 150 रुपये, फिर 110, फिर 250, फिर 150, फिर 130, तो टोटल 1050 हुए हैं। अब हम सर्विस फ़ीस में आपको दिखाता हूँ कि सर्विस फ़ीस यंगो ने हमारी कितनी काटी है, तो वो इसमें से माइनस करेंगे। दोस्तों ये आप देख सकते हैं 1050 में से 43.7 ये सर्विस फ़ीस है और 70.76 ये पार्टनर फ़ी है। ये सर्विस फ़ीस और पार्टनर फ़ी दोनों निकाल के हमारे पास बचे हैं 935 रुपये। अभी मैं इसके अंदर बोनस भी ऐड करूँगा और पेट्रोल के भी पैसे निकालूँगा, फिर मैं आपको बताऊँगा कि टोटल कितनी अर्निंग हुई है। दोस्तों आप देख सकते हैं ये मुझे बोनस मिला है यंगो पे 565। अब ये बोनस जो है हम इसको ऐड करेंगे उन पैसों के अंदर। और आप लोग ये ना सोचेंगे ये कैश बहुत कम है, वहाँ पे 900 कुछ रुपए आ रहे हैं तो यहाँ पे 891 रुपये हैं, तो ये क्या माजरा है। जो मुझे टिप भी देते हैं ना कस्टमर, तो वो भी मैं ऐड करता हूँ, यंगो वो टिप ऐड नहीं करता है, तो इस वजह से यहाँ पे पैसे कम शो होते हैं, तो हम टिप को भी ऐड करते हैं। दोस्तों 935 रुपये थे, अब हम इसके अंदर 565 ऐड करते हैं, तो 1500.54 इतने पैसे हमारे बनते हैं, ठीक है। और आपको मैं बताता चलूँ कि 7 राइडों का 510 रुपये बोनस होता है, तो 565 रुपये कैसे मिले हैं। जो कंपनी कस्टमरों को क्या कहते हैं वो देती है ना, डिस्काउंट वगैरह दे देती है, 5 रुपये, 10 रुपये, 15 रुपये, तो वो भी यंगो हमें दे देती है बोनस के साथ, तो इस वजह से 565 रुपये उसने हमें यंगो ने बोनस दिया है। अब हम इन पैसों में से बाइक का पेट्रोल माइनस करेंगे कि बाइक का पेट्रोल कितना लगा है। आज बाइक तकरीबन 70 से 80 किलोमीटर चली है और इसको अब हम
450 का पेट्रोल लगाते हैं तो ये बना है 1050 तो ये आज की हमारी अर्निंग हुई है। 4.5-5 घंटों के अंदर हमने काम किया है, तो ये हमारी आज की अर्निंग हुई है। दोस्तों ये थी आज की हमारी अर्निंग। अल्हम्दुलिल्लाह यार आज काम बहुत ही अच्छा था, बहुत ही अच्छी अर्निंग हो गया। कम घंटों के अंदर हमने बहुत ही अच्छी यार अर्निंग कर ली है। तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि आपको इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियोस और भी देखने को मिले। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।